शी थर्ड ईयर MBBS स्टूडेंट फ्रॉम फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी। तो आज हमारा, आपको जैसे टाइटल से देख लिया होगा, आज हमारा SPWS और SAPS जो होती है शनावर आर्ट्स एंड फोटोग्राफी सोसाइटी जो होती है हमारी, उसका इवेंट है। और अभी आप देखेंगे आगे कितना खूबसूरत यानी सब कुछ अरेंजमेंट्स हुई हुई हैं। मैं जो हूँ फूड स्टॉल पे थी, मैंने चना चाट वगैरह लगाई थी और हमारा सारे केक वगैरह का, बेकरी वगैरह का सारा सिस्टम था। तो अभी मुझे टाइम मिला है, बिल्कुल टाइम नहीं मिला था, मतलब ज़रा बहुत हाई पीक टाइम था तब हमारे जब चीज़ें बिक रही थी ना। तो अभी मुझे थोड़ा टाइम मिला तो मैं वीडियो बनी। एंड ये जो है इवेंट मतलब काफ़ी अच्छा चल रहा है अभी तक तो। और ये हम सारा कुछ जो भी कर रहे हैं ना, ये फंड फ्लड रिलीफ फंड के लिए कर रहे हैं ना, फंड रेजर है हमारा एक्चुअली। और इसका जितना भी पैसा है वो सारे सलाबजदगान जो हैं हमारे भाई बहन, उनके लिए जाएगा। और इंशाल्लाह अभी तक तो बहुत अच्छा इवेंट चल रहा है, तो आगे देखते हैं क्या होता है। बाय। अभी आपने डेकोर सारा देखा था, और ये बिल्कुल हमारी जो यूनिवर्सिटी की गैलरी आती है ना, उस ऑडिटोरियम की तरफ जाते हुए ये सारी उधर पेंटिंग्स इन्होंने डिस्प्ले की थी और इतनी खूबसूरत थी। आप खुद मतलब कैमरा जस्टिस कर ही नहीं रहा ना, जितनी खूबसूरत ये असल में लग रही थी। और मैं तो ये सोच रही हूँ कि किस तरह इन्होंने ये सेलेक्ट किया होगा कि इसको फर्स्ट पे रखना है, इसको फर्स्ट पे रखना है, इसको रखना है, क्योंकि मैं तो नहीं रख पा रही थी, क्योंकि हर एक से एक बढ़कर एक थी, इतनी खूबसूरत। और मतलब इतना अच्छा लग रहा था कि मेडिकल के जो स्टूडेंट्स हैं वो इतने मतलब वो हैं, मतलब टैलेंटेड है, अपना आप निकम्मा लग रहा था मुझे कि माशाल्लाह, मतलब क्या क्या टैलेंट है लोगों में। और ये कैलीग्राफी जो साइड है वो वाली है, और माशाल्लाह माशाल्लाह हर ईयर में से जो है बच्चों ने बनाई हैं और डिस्प्ले की हुई हैं। और ये देखें आप, बस बहुत खूबसूरत है। मैं आई थी तो मुझे तो वैसे वो पहले कह रहे थे वीडियो नहीं बनानी, लेकिन मैंने कहा मैं मेंबर हूँ, प्लीज़ मुझे बनाने देते, फिर उन्होंने मुझे बनाने दिया। और ये भी इसमें से अक्सर जो है ना, जैसे मेरी फ्रेंड थी उसने भी अपनी डिस्प्ले के लिए दी थी, तो इन्होंने ये ख़ुद ऐसे ही बनाए हुए थे, ये जैसे मुँह और यम और इस तरह करके जो चीज़ें होती हैं। और ये जो है वो उन्होंने डिस्प्ले किया था। ये जो वल खैर राज़िकीन है ना, ये मेरी फ्रेंड ने बनाया था ये वाली। और देख लें, मैं तो उसका देखी यार थी ये फर्स्ट आएगी, लेकिन शी वॉज़ अ रनर अप। और आप देख सकते हैं, मतलब एक लेवल देख सकते हैं कि एक रनर अप की पेंटिंग इतनी अच्छी है तो बाकी सब तो फिर क्या ही किया होगा। और ये देखें कितने खूबसूरत है, मतलब वर्ड्स ख़त्म हो जाते हैं। और ये प्रॉफ का सारा इरा, मेडिकल स्टूडेंट की लाइफ कैसी होती है, पॉप आर्ट था ये। एंड हाँ जी, BD84 भी लिखा हुआ है, BD84 फर्स्ट ईयर के बच्चे होंगे फिर ये। एंड इसके अलावा जो स्ट्रीट फोटोग्राफी थी ना वो भी थी। ये सारी इन्होंने जो रिमेनिंग जगह थी उसको फिल करने के लिए। अच्छा जी, तो ये भी बहुत खूबसूरत लग रहे थे। और ये मुझे तो लगता है ये फर्स्ट सबसे नीचे थी, मुझे लगता है वो फर्स्ट आई होगी। और ये भी हमारी ही थर्ड ईयर की एक बच्ची उसने ड्रॉ की थी। एंड दिस वन इज़ फ्रॉम माई अदर फ्रेंड, ये डूडलिंग होते हैं ना वो उसने बनाई थी, तो वो भी रनर अप थी इसमें। मतलब ये फ़र्स्ट आई होगी यकीनन, ये इन दो फर्स्ट और सेकंड इनमें से। अच्छा, मैंने कहा कि अभी बना लेती हूँ वीडियो, क्योंकि उसके बाद जो है सारे इवेंट में टाइम नहीं मिलना। मैं अभी बहुत बिजी थी, अपना इवेंट हो तो बंदा बस निकाल नहीं पाता टाइम। एंड जो है बड़ी मुश्किल से टाइम निकाला है। सुबह वैसे भी 8 बजे मैं आई हूँ इधर ना, तो 8 बजे आने के बाद जो है वो तब से खाना संभालूँ। वैसे आपने खाना संभालना होता है ना, तो उतना टाइम लग जाता है। अच्छा, ये सारी स्ट्रीट फोटोग्राफी वगैरह है, पोर्ट्रेट है, ये इन्होंने सारी जो लोगों ने बनाई होंगी उनको
पेस्ट करवाई है इधर, इवन मतलब इधर इन्होंने डिस्प्ले कर दिया। और ये गंगाराम की हवेली है। ये हमारा एक हर साल जो होता है ना साइंटिफिक सोसाइटी, उसका इवेंट होता है हर साल इधर गंगाराम के अंदर ना। मतलब डॉक्टर्स होते हैं FJM के, जो कि फॉरेन ग्रेजुएट्स होती हैं, जो FJMU से ग्रेजुएट करके जो चली जाती हैं, तो उनका हर साल जो उन्होंने रिसर्चेस की होती हैं, जो भी होता है, तो उनके हवाले से जो हवेली जो ये डिनर करते हैं एनुअल, वो थी। तो ये आप देख लें, सब खूबसूरत लाहौर की भी पिक्चर्स थी, और वैसे भी जो हमारी यूनिवर्सिटी की पिक्चर्स भी थी। कुछ लोगों ने अपनी खुद की पर्सनलाइज, यानी जैसे मॉडलिंग वाले पोज के साथ जो है वो लगाई हुई थी। एंड ये तो गंगाराम के फूल ही हैं जो लगाए हुए हैं। एंड ये भी, इसको हम पता नहीं क्या बोलेंगे, इसका लिखा होगा आई थिंक स्ट्रीट फोटोग्राफी ही है। ये पर्सनल जो लोगों ने अपनी लगाई हुई हैं वो है। एंड ये है सकरदू, ये तो मुझे पता है। और ये सारा फोटोग्राफी वाला था। फोटोग्राफी भी बहुत अच्छी थी, लेकिन इतनी अच्छी नहीं थी जितनी आप कह सकते हैं ना कि मतलब इतनी अच्छी के जैसे मतलब पेंटिंग्स जितनी भी थी वो तो बस एंड था एंड। और जो है इसके अलावा FJ के स्टूडेंट्स के अलावा भी बाकी यूनिवर्सिटी से भी स्टूडेंट्स आए हुए थे। तो मतलब काफ़ी एक बिग स्केल का इवेंट ही था। और ये ऑडिटोरियम के अंदर था। मैंने कहा कि मैं ज़रा जाऊं, क्योंकि उसके बाद मुझे नसीब ही नहीं हुआ जाना। ये सारी ट्रॉफीज़ वगैरह थी जिनको दिया होगा, मतलब फ़र्स्ट पोजीशन जो जिस भी अपनी रिस्पेक्टिव अपनी निश के अंदर आया होगा फर्स्ट सेकंड, उसके लिए वो रनर्स अप के लिए मेडल्स थे। और ये फैकल्टी वाले जिनको हर दफ़ा कुछ ना करने, सिर्फ अपनी जिनको बस तशरीफ़ लाने के लिए ये अवार्ड्स दिए जाते हैं। मतलब ये भी सही है, बंदा बन जाए फैकल्टी में, एंटर हो जाए और फ्री के अवार्ड्स ले बस अपनी प्रेजेंस की वजह से। और ये हमारी स्टार्ट हो जाती है फंड रेज़र, जो कि मेरा मेन हमारा था। यहाँ पे एंटर होते हैं साइड पे, लेफ़्ट साइड पे ना गोले वाला लगवाया हुआ था, और सामने की तरफ को वो चिप्स वाला था। ये मैं अपनी ड्यूटीज़ पूरी कर रही हूँ। इतनी सारी प्लेट थी, ये सारी की सारी यूज़ हो गई थी, मतलब इतनी परचेज अच्छा हमारा हुआ था। और ये हम जा रहे हैं अपने फंड रेज़र बेक सेल वाले टेंट के अंदर। और मौसम बहुत अच्छा हो गया था उस दिन। सब लोग जो थे फ़ोटोग्राफी में मशगूल थे और हम अपने काम में मशगूल थे। और ये हमारा स्टॉल है सारा, ये हमारे येलो बेकरी के नाम से था, और इट वाज़ अ हॉट सेलर इतना सब कुछ कलरफुल था हमारी इसमें। ज्वेलरी हमने लगाई थी, कप केक्स थे, कुकीज़ थी, और ये जो है चना चाट थी, अल्फ्रेडो पास्ता था, मैं चना चाट लेके गई थी। और ये देख रहे हैं अब अपनी ड्यूटी प्राइस लिखी भी हुई थी, लेकिन हर कोई आके दोबारा से पूछ रहा था प्राइस वगैरह। तो बस मेरा तो यही काम था प्राइस बनने। अच्छा, अक्सर ना जैसे होता है ना आपका ज़्यादा हो जाता है सेल, तो आप अपनी प्राइस ऊपर नीचे कर लेते हो या कम कर लेते हो। तो मैंने जो है हम लोग ये भी यही करे जा रहे थे। मतलब मेरी चना चाट कांस्टेंट थी। नहीं आ रहा, नहीं सही आ रहा होगा इंशाल्लाह। क्या चाहिए, क्या चाहिए, क्या चाहिए? इसको मैं इधर रखती हूँ ताकि सारा मीठा एक जगह हो। मैं पार्टी करूँगी, सब कुछ चना चाट की 150। मेरा खुद का स्टॉल है। यहाँ पर बच्चे मैं वीडियो बना रही हूँ, सब कह रहे हैं आपने खाना नहीं। मैंने कहा भाई मेरा खुद का स्टॉल है, मुझे खाना होगा, मैं अपने स्टॉल में से कुछ लेके खा लूँगी फ्री में, मैं क्यों अपने पैसे खर्चूँ इधर। तो ये सबने लगाया। ये हमारी फ्रेंड्स जो है एक डूडलिंग में जीती और एक कैलीग्राफी में जीती है, और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और मैं बहुत ज़्यादा फ़ख्र महसूस कर रही हूँ। We are proud of you। इधर ओपन माइक का भी था, मतलब मैंने अपनी पोइट्री का पीस पढ़ना था, लेकिन नहीं पढ़ सकी क्योंकि बस ड्यूटीज़ और ये ख़त्म हो जाता है इवेंट। बिया ये वॉल भी बड़ी खूबसूरत सी थी। मतलब सबने जो है ना ये था कि अपनी मर्ज़ी से कलर कर सकते हैं। कलर्स यहाँ पे पड़े हुए थे, और ये ट्रेजर हंट था, मेरी फ्रेंड्स ने इसमें हिस्सा लिया था।
और बड़े डिफरेंट किस्म के टास्क ये लोग बता रहे थे, लेकिन बेचारे जीत नहीं सके, मतलब सेकंड ही आए थे ये लोग भी। कोई एक चीज़ की पिक्चर इन्होंने कहा था कि ये फलाने कॉइन की पिक्चर बनाओ, डस्टबिन की पिक्चर बनाओ, फलाने रबर की पिक्चर बनाओ, तो इस तरह की ना इन्होंने जी। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। आज हमने बहुत इंजॉय किया, खाना भी ले लिया है और बड़ी ख्वारी हुई है, लेकिन पिक्चर्स भी अच्छी आ गई हैं। तो पिक्चर्स द मेन थिंग। हाँ, तो अच्छी पिक्चर्स आ गई हैं। तो आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को, और क्या करें, लाइक और सब्सक्राइब शेयर और सब्सक्राइब, घंटी भी बजा दें प्लीज। हाँ, घंटी बजाए ताकि आपको मेरी जो है नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं नया व्लॉग दैट्स डालूं। वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज सब्सक्राइब डॉक्टर अबीहा व्लॉग्स। ये यू वोंट रिग्रेट दिस। और ये मेरी फ्रेंड ने बनाया था, तो देखिए कितना प्यारा है। और मेरी फ्रेंड, थैंक यू मासवा।